हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल एवीसी फैमिली में। आज हम आपके सामने करने जा रहे हैं एक पार्सल की अनबॉक्सिंग, जिसे हमने मंगवाया है englishwale.com की तरफ से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है हमारा ये पार्सल है और इसमें हमारा फुल स्पोकन किट है, जिसे हमने englishwale.com की तरफ से मंगवाया हुआ है। तो चलिए इसे खोल के देखते हैं। ये हमने पैकेट खोल दिया और इस पैकेट के अंदर में एक बॉक्स है। ये रहा हमारा पार्सल जो आया है, स्पोकन इंग्लिश गुरु इंग्लिश स्पीकिंग किट। और ये हमारा फ्रंट लुक है और ये है हमारे डायरेक्टर स्पोकन इंग्लिश गुरु के मिस्टर आदित्य सर। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं। इसे हमने ओपन कर दिया है और इसके अंदर से अब हम देखते हैं कितनी बुक हैं, कौन कौन सी है। वाह, वेरी फैंटास्टिक पैकिंग है इसकी। इसमें मुझे 1 2 3 4 5 इसमें 5 बुक्स हैं। 1 2 3 4 5 6 बुक्स हैं इसके अंदर। तो एक एक करके हम सभी बुक्स को देखते हैं। ये है हमारा 100 इंग्लिश कन्वर्सेशन, अंग्रेजी वार्तालाप, हिंदी अंग्रेजी उच्चारण के साथ में। और ये है हमारा 1000 प्लस इंग्लिश वोकेबलरी, हिंदी अंग्रेजी में उदाहरण सहित, यानी ये हमारी डिक्शनरी है। और ये हैं इंग्लिश चार्ट्स, अंग्रेजी के चार्ट। ये बैक लुक है इसकी। ये है डेली यूज इंग्लिश सेंटेंसेस, आम बोलचाल के अंग्रेजी वाक्य। इसके अंदर डिक्शनरी भी है, विद डिक्शनरी। और ये है हमारा ग्रामर की बुक, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स विद डिक्शनरी, देश की प्रगति में सहयोग हेतु एक प्रयास। और ये है हमारा हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेशन, अंग्रेजी में अनुवाद। तो ये हमारे 6 बुक हो गए। तो इसकी पैकिंग खोल कर देखते हैं हम। इसके ऊपर भी प्लास्टिक की पैकिंग की गई है। ये है हमारा फ्रंट पेज, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स। पेपर क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। बिल्कुल जीरो से शुरू किया गया है, लेसन वाइज कंसेप्ट इसमें दिए गए हैं। और ये है डेली यूज इंग्लिश सेंटेंस।
ये है इसका फर्स्ट पेज। इसमें भी लेसन वाइज हमारे एक्सरसाइज दिए गए हैं। ये हमारा फर्स्ट लेसन है। ये है चार्ट की बुक, इसमें इंग्लिश चार्ट्स हैं। आइए हम आगे देखते हैं ट्रांसलेशन की बुक को। यह है मेरी ट्रांसलेशन की बुक। ये है ट्रांसलेशन की बुक हमारी। और ये है वोकेबलरी बुक, इसे भी ओपन करके देखते हैं। 1000 प्लस इंग्लिश वोकेबलरी। इसमें सारे वोकैब्स अल्फ़ाबेटिकल दिए गए हैं। ये ए से शुरू होने वाले वर्ड्स हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, ई के बाद बी, बी के बाद सी, और ये है हमारा लास्ट बुक, इंग्लिश कन्वर्सेशन की बुक है हमारी। वन 100 इंग्लिश कन्वर्सेशंस। तो सारे बुक के हमने देख लिए। कुल मिला के कहें तो इंग्लिश सीखने के लिए बहुत ही बेस्ट बुक है ये। और आप भी इसे मंगवाना चाहें तो बुक के पीछे दिए गए कॉन्टेक्ट नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप www.spokenenglishguru चैनल को आप गूगल से सर्च करके आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो ओके दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।